ਧੰਧਨ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਵਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਧੰ ਗੁਰਦੇਵ ਅੱਜ ਕੇ ਪਾਵਨ ਔਰ ਪਵਿੱਤਰ ਸ਼ਬਦ ਮੇ ਧੰਧਨ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰੂ ਵਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਮਾਨਵਤਾ ਕੋ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਉਪਦੇਸ਼ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਤੇ ਹਨ ਕਿ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਕੀ ਸਿਮਰਨ ਕੇ ਬਿਨਾ जीव का जो जन्म मरण का चक्र है वो खत्म नहीं, नहीं होता हुता, हुता हुता। और जब, जब हमें परम पारस गुरु मिल जाता, जाता है तो सात संगत जी हमारे अंदर जो वहम भरम अडम्बर प्रखंड परम, परम्पर, परम्पर हैं हम उनसे मुक्त हो जाते हैं और इसके मन में सरगुण और निर्गुण एक ही विचार रह जाता है सत जुग सत तेता जगी द्वापर पूजा चार तीनो जुग, तीनो कल केवल नाम आधार सत्संग जी धन धन जगत गुरु सब सरदास महाराज जी फरमाते हैं सतयुग में सच बोलने, बोलने की, की प्रधानता थी।, थी त्रेता युग में यज्ञ करने, ये ये करने की, की और द्वापर युग में पूजा एवं श्रेष्ठ कर्म करने की प्रधानता थी, थी। तीनों युगों में यह तीनों कर्म दृढ़ थे, थे। नियत थे।, थे।, थे पर कलयुग में केवल प्रभु के नाम का ही सहारा है संगत जी सतयुग में सच बोलने की प्रधानता त्रेता युग में यज्ञ करने की प्रधानता और द्वापर युग में पूजा करने की आगे सतगुरु जी फरमाते हैं तीनों युगों में तीनों कर्म वेदों और शास्त्रों में नियत किए गए हैं और कलयुग में देवी देवताओं का आधार माना जाता है सतगुरु अविदास महाराज जी ने सात जी जो श्रेष्ठता बताई है चार युगों में से किसकी श्रेष्ठता है तो सतगुरु जी, जी फरमाते हैं सतयुग युग सत्थ सत्य ताजगी द्वापर पूजा चार तीनों युग तीनों तीनो दड़े, दड़े कल, कल केवल, केवल नाम आधार कि सत्संग जी चाहे कोई भी युग रहा हो सबसे अगर श्रेष्ठ कोई है वो है परमात्मा का सिमरन और सदगुरु अवदास महाराज जी चारों युगों की प्रधानता को ना मानते हुए मानवता को उपदेश देते हैं, हैं। कि चार युगों के कर्म करने, करने से से जीव पार से नहीं हो सकता अगर, अगर उसे भव सागर से पार होना है ना सात संगत जी पहले उसे गुरु वाला बनना पड़ेगा गुरु धारण करना पड़ेगा और गुरु से गुरु मंत्र लेके उस गुरु मंत्र की कमाई करनी पड़ेगी और साथ संगत जी सतगुरु जी फरमाते हैं हर के नाम बिन झूठे सगल पसारे जैसे सतगुरु अर्जन देव महाराज जी ने समझाया है ना प्रभ का सिमरन सब से ऊंचा कि साथ संगत जी परमात्मा के सिमरन से बड़ा कोई है ही नहीं चाहे कोई भी युग रहा हो जिसने गुरु धारण किया है जिसका गुरु सच्चा है और जो गुरु, जो गुरु के, के दिखाए तो हुए पर मार्ग पर चलता है सदगुरु जी फरमाते हैं कि परमात्मा का सिमरन करने, करने से, से ही इस भव सागर से पार, पार हो जाता है और जब तक हम सत्य, सत्य के मार्ग पर नहीं चलते और सात संग जी युग कोई भी रहा हो जिसका गुरु बड़ा है सच्चा है और जो गुरु के दिखाए मार्ग पर चलता है सच की कमाई कर रहा है सात जी वही इस सागर पार से पार होता है वो ये ये बात, बात समझकर समझ भी कोई नहीं, नहीं कह सकता। किन कर्मों के करने से मुक्ति मिलती है मुक्ति तो केवल परमात्मा के नाम से मिलती है सत्य ताजगी, द्वापर पूजा चार तीनों युग तीनों कल केवल नाम आधार पार कैसे पाई बोरा मौसो कौ न कह समझाए जाते आवा गवन बिलाए रहाओ आगे सतगुरु जी समझाते हैं कि एक प्रभु के नाम के बिना इस भवसागर से और जन्म मरण के चक्कर से किस तरह मुक्त होना है इस बात की सच्चाई मुझे कोई भी कहकर नहीं समझा रहा पार कैसे पाई बोरे ना कह समझाए जाते, जाते आवा गवन बिलाए कि, कि हम कौन सा ऐसा काम तो करें जिसके करने से हम इस भवसागर से पार हो सके और महाराज जी समझाते हैं कि कोई कहकर, कहकर भी मुझे ये नहीं समझा रहा कि परमात्मा के नाम के बिना कोई ऐसा काम और भी है जिसके करने से हम भवसागर से पार हो सके हमें ज्ञान की प्राप्ति हो सके और जी ये बहुत बड़ा सत्य है कि जो गुरु है सच्चा गुरु जिसने जिस अपने अंदर से कमाई की हो अपने अंदर से परम पिता परमात्मा की खोज की हो और ऐसा गुरु जिसने सात संगत जी खुद अंदर से कमाई की हो और जब ऐसा गुरु मिलता है ना तो जो गुरु धारण करने वाले जीव हैं उन जीवों के जो जन्म, जन्म जन्मांतरों के बंधन हैं वो कट जाते, वो कट जाते वो कट हैं भवसागर से पार हो जाते हैं जागत रह तिन ही प्रभ पाया शब्द है होम हमारी गुरु बिन ज्ञान धर्म बिन ध्यान सच बिन साखी मुलो न बाकी और साध जी बिन शब्द जग भुल दा फिर दरग मिले सजाए कि साध जी हमें वहम भरम अडंबर और पखंड से नहीं जुड़ना हमें जुड़ना है, है सत्य के मार्ग से हमें जुड़ना है गुरु की गुरुवाणी से और हमें जुड़ना है के जाप से। गुरु गुरु बिन बिन कैसे ज्ञान बिन पेख कहो कैसे और सात जी बिना गुरु के कैसा ज्ञान और गुरु ही है जो हमें सोहंग सत्य नाम का जाप कराता है बिन बुजे कहा मन ठहराना नाम, नाम बिना, बिना सब, सब जग बोरन के परमात्मा के नाम के बिना, बिना सतगुरु जी।, जी फरमाते हैं ना कह हम तो एक राम छुटिया जो सारा संसार है ना सांग जी वो वहम भरम अड़ंबर लालच द्वेष ईर्ष्या में फंसकर अपने जीवन का नाश कर रहा है सभी लुट रहे हैं और बचता कौन है जी जो एक अपने अंदर बैठे परमात्मा के साथ जुड़, जा, जुड़ जाता है। गुण गुण का गुण का गुण गुण है का फरमान नाम नाम लेत प्रभ प्रभ शाबाश। हमारी साथीरास। साथीरास। कि जो परमात्मा का सच्चा स्मरण करता है वह भ्रम अडंबर पखंड को छोड़ देता है परमात्मा भी उसे शाबाश कहता है तीर्थ हमरा हर को नाम गुरुपदेश तत्व ज्ञान कि परमात्मा का सिमरन करना ही सबसे बड़ा, बड़ा तीर्थ है नाम, नाम लेत मन, मन प्रगट पया नाम, नाम लेत पाप तंते गया नाम लेत सगल प्रभाया नाम लेत अक्षट मजनाया और बार बार सात संगत जी गुरबाणी हमें यही समझाती है कि हे जीव परमात्मा के सिमरन से बड़ा कोई है ही नहीं सात जी क्या तू सोया जाग ए अन्ना जीवन जग सच कर जाना और संगत जी बड़े ही कर्मों वाले हैं भाग्यशाली हैं कितने बड़े इतने महान गुरु हमें मिले हैं जो हमें वहम भरम अड़ंबर प्रखंड से निकाल कर सत्य के साथ जोड़ रहे हैं सतगुरु मिला अंधेरा जाए जय देखा तेरह समय और सात जी जब गुरु मिलता है ना हमारे अंदर जो वहम भरम अडंबर प्रखंड है वो निकल जाते हैं दूर हो जाते हैं जैसे सतगुरु जी, जी फरमाते हैं नाम तेरे की जोत लगाई पयो जारो पवन सगलारे जब हमें सच्चा गुरु मिलता गुरु है, है और हम अपने तो मन, मन के अंदर मन गुरु, गुरु के ज्ञान की जोत जगाते हैं तो सात जी क्या होता है जो हमारे अंदर जन्म अनेकों जन्मों का अज्ञानता का अंधेरा है अंधकार है सात जी वह दूर होता है बहुबिद धर्म अनुरूपी करता दिशो कवन कर्म आगे महाराज जी समझाते हैं वेदों और प्राणों में अनेकों प्रकार के धर्म कर्म नियत किए गए हैं सात संगत जी और सारे संसार के लोग उनको करते भी हैं पर सतगुरु जी फरमाते हैं ये नहीं बताया कि इनमें से कौन सा कर्म किया जाए जिसके करने से सारी, सारी रिद्धि सिद्धियां मिल जाएं, इस भवसागर, इस भवसागर से हम पार से हम हो जाएं, बहुविध धर्म निरूपी है इनमें से कौन सा कर्म करें जिससे हम रिद्धि सिद्धि प्राप्त कर सके इनमें सब से हम कौन सा कर्म करें जिससे हम भवसागर से पार हो सके वेदों और प्राणों में अनेकों प्रकार के धर्म कर्म नियत किए गए हैं प्रसाद संग जी संसार के लोग कर भी रहे हैं कर्म अकर्म विचार्य संका पुराणे बसे तो कौन ही रहे अभिमान आगे सतगुरु जी समझाते हैं कर्म अकर्म विचार्य शंका सुन वेद पुराण कि मैं जब वेदों और प्राणों को पढ़ता हूं सदगुर रविदास महाराज जी अपने मन की अवस्था बताते हैं।, हैं कि मेरे मन में शंका, शंका पैदा, पैदा होती है, है कि, कि मैं कौन, कौन सा कर्म करूं, करूं, करूं और कौन सा ना करूं इन कौन से कर्म करने से सास जी मुझे भवसागर सागर से मुक्ति मिलेगी और इन कर्मों के करने से जीव के मन में भ्रम पैदा होता है सास संकत जी कि कौन सा कर्म करें और कौन सा ना करें धार्मिक शास्त्रों में अनेकों प्रकार के कर्म बताए गए हैं कि हमें ये करना है वो करना है सतगुरु जी फरमाते हैं किन, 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 कि इनके इन कर्मों के करने से जीव के मन में भ्रम पैदा होता है और जब तक भ्रम है अहंकार कैसे खत्म होगा और ही अहंकार को जन्म देता है और सत्संग जी सतगुरु अवदास महाराज जी फरमाते हैं जब तक हमारे मन में अहंकार है हमें सत्य की प्राप्ति हो ही नहीं सकती तो ही मोही मोही तो ही अंतर कैसा जब हम जब हो तो होते तब तू ना, ना ही अब तू तो ही मैं ना, ना, ना कि सात जी जब तक हमारे अंदर किसी भी प्रकार का अहंकार है हमें सत्य की प्राप्ति परमात्मा की प्राप्ति नहीं हो सकती और जब हम गुरु वाले बनकर कर श्वास परमात्मा का सिमरन कर कर अपने मन में जो अहंकार है उसको खत्म कर देते हैं तो संगत जी जब परमात्मा मिलता है वो जो अहंकार है हमेशा हमेशा के लिए ही खत्म हो जाता है ऐसी है नाम की कर्म अकर्म विचारी वेद पुराण संसा सद हृदय बस कौन ही कि सात संग जी अनेक प्रकार के कर्म करने से मन में शंका पैदा होती है कि ये कर्म बड़ा है वो कर्म बड़ा है प्रसाद सत्संगत जी सद्गुरु जी, जी फरमाते हैं सबसे बड़ा, बड़ा कोई है, है वो है परमपिता परमात्मा, परमात्मा का सिमरन और सत्संगत जी जिसने सिमरन कर लिया फिर उसको, उसको कर्मकांड करने की कोई जरूरत नहीं रहती बाहर उदक पखारिए कट पीतर बिबद विकार शुद्ध कवन पर होए बो सुच कुंचर विद बेहार सास संगत जी बहुते जीव, जीव हैं, बहुत सारे, सारे जीव, जीव हैं जो तीर्थ स्थानों पर जाते हैं।, हैं और सोचते हैं कि मेरे जो पाप जो हैं वो खत्म हो गए सागत जी ये मान लिया जाए कि तीर्थों पर अगर शुद्ध होता है तो वो हमारा शरीर शुद्ध होता है जिस प्रकार सात संगत जी यदि तीर्थों के ही पापों से मुक्ति का साधन मान लिया जाए तो तीर्थों पर स्नान करने से जीव के शरीर की जो मैल है उतर जाती है प्रसाद जी जी जो जीव के मन की मैल है ना वो गुरु के ज्ञान से ही दूर होती है परमात्मा के सिमरन से ही दूर होती है बाहर कटपितविध विकार शुद्ध कवन पर हो जैसे सात संगत जी हाथी उसको कितना भी नहला दुहला दिया जाए वह समय पर, पर कर, अपने आप पर कीचड़ डालकर अपने शरीर को फिर मैला कर, कर लेता है इसी, इसी प्रकार संगत जी ये जीव है ये तीर्थों पर जाता है स्नान जी जी करता है पर इसके पर मन में, में जो, जो पाप जो है द्वेष है लालच है ईर्खा है सास संगत जी आपने बहुत सारे जीव देखे होंगे कि तीर्थ स्थानों पर स्नान करके आते हैं जीवन उनका वैसे ही रहता है और यही आप रहे हैं कि तीर्थ पर स्नान करने से मन की मैल दूर नहीं होती जब हम गुरु के दिखाए मार्ग पर चलते हैं परमात्मा का स्मरण करते हैं ना सास संगत जी तब हमारे जो मन की मैल है वो दूर होती है हमें गुरु के दिखाए मार्ग पर चलना है और बहुत जीव हैं सास संगत जी अनेकों जीव हैं जो तीर्थ स्थानों पर जाते हैं पर मन उनका बदलता नहीं है जब भी आपका भी मन बदलेगा सास संगत जी गुरु के ज्ञान से ही बदलेगा गुरु की गुरबाणी से बदलेगा सत्संग सत्संगत संग, मिल रही है माधो जैसे मधुमखी साध संगत बिना पाव नहीं तेरी के साथ संगत जी बिना साधु संत के हमारे अंदर भावना नहीं पैदा होती और बिना भावना के साथ संगत जी भक्ति पैदा नहीं होती रव प्रकाश रजनी जता गत जानत सब संसार तब कनक होत नहीं बार आगे समझाते हैं कि एक महान सच्चाई है कि सूर्य के प्रकाश से रात का अंधकार दूर होता है इसी प्रकार सात संग जी सब लोग जानते हैं कि जब सूर्य उदय होता है तो जो, जो अंधकार है ना सात संगत जी वो चला जाता है ऐसे ही जब जीव, जीव के मन में गुरु का ज्ञान होता, होता है पारस मानो ताबो चुए कनक होत नहीं बार और साथ जी जब हमारे अंदर गुरु, गुरु के ज्ञान का, का प्रकाश, प्रकाश होता है ये जो हमारे अंदर अनेकों जन्मों, जन्मों का अंधकार है अज्ञानता का वहम भरम अडंबर का ये दूर हो जाता है जैसे सतगुरु अंगद देव महाराज जी फरमाते हैं जैसो चंदा उगवे सूरज चढ़े हजार ਇੱਥੇ ਚਾਨਣ ਹੁੰਦੇ ਆ ਗੁਰਬਿੰਦ ਕੋਰ ਅੰਦਰ ਕਿ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਚਾਹੇ ਸੂਚ ਅੰਦਰ ਮਗ ਜਾਏ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸੂਰਜੋਂ ਕੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੋ ਜਾਏ ਪਰ ਜਬ ਤੱਕ ਹਮਾਰੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਕਾ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਹਮਾਰੇ ਮਨ ਮੇ ਅੰਧਕਾਰ ਹੀ ਰਹੇਗਾ ਇਸਕੇ ਅਗੇ ਫਿਰ ਅਨੇਕੋਂ ਸੂਰਜ ਕੀ ਔਰ ਚੰਦਰਮਾ ਕੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜੈਸੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਪਾਰਸ ਤਾਂਬੇ ਕੇ ਸਾਹਸਪਰਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੈ तो उसे, तो उसे स्वर्ण, स्वर्ण बनने में कोई ज्यादा देर नहीं लगती वो सोना, वो सोना बन, जाता वो बन जाता है एक, एक आम सा दिखने वाला तांबा सास संगत जी लोहा जब पारस जब के साथ, के साथ तो मिलता है, है, है पारस पारस का स्पर्श करता है वो सोना बन जाता है इसी प्रकार सास संगत जी जो आम इंसान जब सच्चे गुरु से मिलता है गुरु के दिखाए मार्ग पर चलता है तो सास संगत जी वह भी परमात्मा का रूप हो जाता है उसके वैभी सोने जैसा, जैसा शुद्ध हो जाता है वो भी अपने, अपने अंदर, अंदर से सत्य, सत्य की परमात्मा की, की खोज कर लेता है पर जरूरत है सत्संगत जी सच्चे गुरु की पहले हम गुरु वाले बने फिर गुरु के दिखाई मार्ग पर चलें सत्संगत जी रव प्रगाश रजनी गत जानत सब संसार पारस मानो ताबो चवे कनक होत नहीं बार के सत्संगत जी जब तक हमारे मन में गुरु का ज्ञान नहीं आता नाम तेरे, तेरे की जोत तो लगाई पयो जारो पवन सिंह लारे और सात जी बहुत जीव सोचते हैं कि गुरु जी जोत जगाने की बात करते हैं ये कोई दुनियावी जोत नहीं है सात जी घी की बाती की सतगुरु जी ज्ञान की जोत की बात करते हैं कि जिसके अंदर गुरु के ज्ञान की जोत जग जाती है और सात जी उसके मन में जो अनेकों जन्मों का अंधकार है वहम भरम अडम्बर प्रखंड का, का वो दूर, दूर होता, होता है, है। परम उन मन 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 ही मिले छुटकत बजर कपाट आगे सदगुरुदास महाराज जी समझाते हैं कि जीवों को परम पारस गुरु उस समय मिलते हैं सास संगे जी जब उसके मस्तक पर पूर्व कर्मों लेख के लेख होते, होते हैं, हैं। जब परमात्मा कृपा करता है न सात संगत जी फिर हमें सच्चा, सच्चा जो गुरु है वो प्राप्त होता है सदगुरु नाम महाराज जी फरमाते हैं जाके मस्तक पर है गुरु की शरण कि जिसके मस्तिष्क में जिसके भाग्य में सात जी श्रेष्ठ कर्म होते हैं वे संतों महापुरुषों की शरण में आता है इसलिए हम अच्छे कर्म करें और सा संगत जी सदगुरु कबीर साहब महाराज जी भी फरमाते हैं कबीरा परमात्मा की मर्जी से और परमात्मा की कृपा से ही हमें सच्चा गुरु मिलता परम पारस गुरु के मिलने से जीव की अज्ञानता के कठोर द्वार खुल जाते हैं और जीव तुरैयावस्था में पहुंच जाता है सास संगत जी उन मन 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 ही मिला छुटकत बज्र कपाट ये जो हमारे मन के कपाट है ना सांग जी, जी दरवाजे हैं कपाट, कपाट हैं जो बड़े देर से बंद, से बंद पड़े हैं, हैं ये, ये खुल ये जाते जीव हैं और जीव को फिर, फिर पता, पता लगता है क्या सत्य है क्या झूठ है जिस भक्ति को मैं वह अडम्बर प्रखंड को मैं भक्ति समझ रहा था वो तो वहम है अडम्बर है कर्म कांड है और जो सच्चा गुरु है सात संग जी हमारे अंदर बैठे परमात्मा से हमें मिला देता है भगत जुगत मत सत करी ब्रह्म धन काट विकार सोई बस रस मन मिले गुण निर्गुण एक विचार सांग जी आगे सदगुरुदास महाराज जी समझाते हैं कि जिन जीवों ने अपने हृदय में भक्ति की युक्ति को सत्य करके जाना है उनके सभी भरम सभी वे विकार खत्म हुए हैं और संग जी उनके मन को इस तरह का आनंद मिलता है कि प्रभु के निर्गुण और सगुण सरगुण दोनों गुणों का एक ही विचार रह जाता है सदगुरु नामदेव महाराज जी फरमाते हैं गुंगे महाअमृत पूछे कह जाई हो कि भाव जिस प्रकार एक गुंगा व्यक्ति सात संग जी मिठाई खाकर उसका बयान नहीं कर सकता इसी प्रकार जब हमें परम पिता परमात्मा की प्राप्ति होती है वो जो आनंद है ना अवस्था का उसे हम बयान नहीं कर सकते माराजी फरमाते हैं कहो कबीर गुंगे गुड़ खाया पूछे थे क्या कहिए अनक जतन निग्रह की है तारी न है ब्रह्म फास प्रेम भगत नहीं उपजे तां तेरव दास उदास धन धन जगत गुरु सदगुरदास महाराज जी संगत जी फरमाते हैं समझाते हैं वर्ण करते हैं कि जी परमात्मा के नाम के बिना अपनी इंद्रियों को विषय विकारों से रोकने के लिए अनेक प्रयत्न करे सात जी उसका जो भ्रम है और वो कामयाब तब तक, तक नहीं, नहीं होता जब तक वो परमात्मा का सिमरन नहीं करता जब तक उसे सच्चा गुरु नहीं मिलता और जब तक वो गुरु के दिखाए मार्ग पर नहीं चलता गुरुओं से गुरु मंत्र लेके उसकी कमाई नहीं करता ईमानदारी की रोटी कमाते हुए परमात्मा का सिमरन करना है सास संगत जी अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देनी है माता पिता की सेवा करनी है समाज के प्रति परिवार के प्रति जो हमारा कर्तव्य है सात संगत जी हमारी जो ड्यूटी है वो हमें निभानी है और सतगुरु जी फरमाते हैं ऐसा जो इंसान है ना गुरुओं से गुरु मंत्र लेके ईमानदारी का जो जीवन व्यतीत करता है सात संग उसे कहीं जाने की जरूरत नहीं नेक कमाई जो करे ग्रह बन तजना जाए रवदास हमारो राम तो घर में मिले है आए ग्रह मैं मिले आए कि सात संग जी जो ईमानदारी की रोटी कमाता है और जीबा से परमात्मा का सुमरण करता है वो सारी दुनिया, दुनिया का मालिक हमें अपने शरीर में से ही मिल जाता, जाता है, है। जीबा सो ओंकार जप हथन सो करकार राम मिले घर आए कर कह रविदास विचार अनक जतन निग्रह किया टारी न डरे ब्रह्म फास प्रेम भगत नहीं उपजेता ते रविदास उदास कि सत्संग जी बहुत यतन कर रहे हैं लोग अनेकों जीव हैं जो सोच सोचते हैं कि हमें परमात्मा की प्राप्ति हो अनेक, अनेक प्रकार, प्रकार के कर्म कांड करम करते हैं संगत जी पर सतगुरु जी फरमाते हैं कि परमात्मा की, की, की प्राप्ति सिर्फ सच्चा गुरु ही करवा सकता गुरू है और ऐसा गुरु जो प्रखंड से जीव को निकाले जिसने अपने अंदर से सच्चे की सत्य की खोज की हो जिसने अपने अंदर से परम पिता परमात्मा को प्रकट किया हो और ये सत्य है सास संगत जी जितने भी हमारे गुरु हुए हैं ਸਤਿਗੁਰੂ ਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰ ਕਬੀਰ ਸائیں ਮਹਾਰਾਜ ਸਤਿਗੁਰ ਸਦਨਾ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰ ਸੈਨ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਨਕ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਭ ਦਾ ਇੱਕ ਹੀ ਫਰਮਾਨ ਥਾ ਕਿ ਜੀਵ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਮੈ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰ ਟੋਲੇ ਸੋ ਪਰਮਪਲਾਈ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਹੈ ਅਪਤਨ ਕਾ ਜੋ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਤਿਸ ਨੇ ਜਮ ਕੰਕਰ ਕਰੈ ਕਵਾਲ कि साथ संगत जी जो जीव, जीव अपने अंदर बैठे परमात्मा से जुड़ जाता है उसे जमदूत भी तंग नहीं करते उसे जमदूतों जम्दूत का डर भी नहीं रहता जो सत्य के मार्ग पर चलता, पर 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 चलता है, है। कह रवदास हाथ पहने रहे कि जिस परमात्मा को ढूंढने के लिए हम प्रम साथ संगत जी अनेकों किलोमीटर दूर जाते हैं वो तो हाथ से भी नजदीक है तेरा कट में सृजनहार कस्तूरी मृग पास है ढूंढत का कि जैसे ये ये के, अंदर के, अंदर के अंदर से कस्तूरी की खुशबू आती है वो उस खुशबू को इधर उधर ढूंढता रहता था था है पर उसे नहीं पता मेरे अंदर से आ रही है यही हालत हमारी है कि परमात्मा हमारे अंदर बैठा है और हम इधर उधर ढूंढ रही हैं। जय कारण तट तीर्थ जाय रतन पदार्थ कट ही माई कि जिस परमात्मा को तू तीर्थ स्थानों पर जाकर ढूंढ रहा है वह परमात्मा तो तेरे अंदर बैठा है सु संगत जी आज के पावन और पवित्र शब्द में धन धन जगत गुरु ने हमें बताया है हर के नाम बिन चूठे सगल पसारे और सात संगत जी परमात्मा के सिमरन से बड़ा कोई नहीं है हमें गुरु वाले बनना है गुरु का ज्ञान लेना है और जो गुरु मार्ग दिखाए सात संगत जिस मार्ग पर हमें चलना है हाथों से किरत कमाई करनी है ईमानदारी की, की रोटी कमानी है जीबा, जीबा से परमात्मा का सिमरन करना है अपने बच्चों को खूब पढ़ाना है सात संगत जी माता पिता, पिता की सेवा करनी है जिम्मेवार निभानी है परिवार के प्रति समाज के प्रति फिर ही सात संगत जी हमें सत्य की प्राप्ति हो सकती है इतनी की विनती आज की प्रवान कीजिए सात जी जितने भी हमारे रहबर हुए हैं ना सबने हमें एक ही उपदेश दिया है कि हम सत्य के मार्ग, मार्ग पर चलें, चलें। और सात जी जो भी महान आत्माएं संसार में आई हमें, हमें उनको याद, याद करना कर चाहिए, चाहिए, चाहिए उनके दिखाए हुए मार्ग पर चलना चाहिए जैसे बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी उन्होंने भी सास संगत जी इस समाज के लिए बहुत कुछ किया और जो महान आत्माएं हैं ना सास संगत जी वो ये नहीं, नहीं है किसी एक, एक वर्ग के लिए वो सबके लिए, सब सब लिए, लिए ही करते ही हैं।, ही हैं जैसे, जैसे सद्थ महाराज जी ने अगर सत्य, सत्य के मार्ग पर चलाया तो सबको ही चलाया चलायाडम्बर प्रखंड से निकाला तो सबको निकाला और सात संग जी भला किया सबका ही किया ऐसा चाहूं राज में जहां मिला सब अन को छोट बड़े सब संभ रहे इसी प्रकार बाबा साहेब ने जब अधिकार दिए सबको ही दिए पढ़ो जुड़ो संघर्ष करो पढ़ो सतगुरु जी फरमाते हैं माधव विद्या हित किन विवेक दीप मलीन सत विद्या को पढ़े प्राप्त करे सदा ज्ञान रविदास कहे बिन विद्या नर को जान जान अपने बच्चों को साथ संगत जी खूब पढ़ाएं स्कूल कॉलेज की अच्छी पढ़ाई कराएं जुड़ो सत्संगत मिल रही है माधव जैसे मधुमखीरा कि हमें सत्य के साथ ऐसे जुड़कर रहना है जैसे मधुमक्खियां आपस में जुड़कर रहती हैं संघर्ष करो बाबा साहब ने फरमाया सतगुरु जी फरमाते हैं प्राधीन पाप है जान लियो रमीत रविदास दास प्राधीन सो कौन करे है प्रीत के गुलामों से कोई प्यार नहीं करता गुलामी पाप है साथ जी चाहे शरीरिक हो चाहे मानसिक हो और इस गुलामी से बाहर आने के लिए हमें संघर्ष करना है और किस लिए साथ जी बेगमपुरा शहर को नाम दुख नहीं, नहीं तैठाओ ऐसा चाहूं राज चाहू में मैं, मैं, जहां मिले सबन को अन्न छोटे बड़े सब संबस रह प्रसन्न के ऐसा समाज लेके आना है ऐसा बेगमपुरा जिसमें कोई जात पात प्रथा ना हो कोई भेदभाव ना हो किसी पे अत्याचार ना हो कोई बड़ा छोटा ना हो सात संगत जी कोई भूखा ना सोए सबको भर पेट खाना मिले ऐसा, ऐसा बेगम पूरा तब ही बच सकता है जब हम, जब हम सब, सब, सब बेईमानी अहंकार द्वेष बुरी आदतें छोड़कर साथ संग जी गुरुओं के, के दिखाई मार्ग पर, पर चलें।, चलें और सबका ही भला मांगे पर का बुरा न राखो चेत तुमको दुख नहीं पाई कि जो सबका भला मांगता है ना साथ संग जी परमात्मा सबसे पहला भला उसका ही करता है सो इतनी की विनती आज की प्रवान कीजिए गुरु वाले बने वह बरम अडंबर प्रखंड से निकल कर जो सदगुरु रविदास महाराज जी रास्ता दिखाते हैं उस रस्ते पर चले सिमरन करते रहे हर सो हीरा छाड़ कर आन की आस ते नर दो जक जाहिंगे सत खै रवदास ते नर दो जक जाहिंगे ਸਤਿ ਪਾਖੇ ਰਵਦਾਸ ਜਪੋ ਜੀ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਰਭੈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਤਗੁਰਵਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਜੈ ਗੁਰਦੇਵ ਤਨ ਗੁਰਦੇਵ ਸਤਨਾਮ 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 ਸੋਹੰ ਸਤਨਾਮ